एक लड़की मशीन गन को जादुई कटोरा में रखती है और बुलेट प्रूफ जैकेट को भी जादुई कटोरे में रखती है, जो कि गायब हो जाता है। और जैसे यह लोग इसे देखकर इसके पास आते हैं, यह लोग भी कटोरी के अंदर चले जाते हैं और प्राचीन काल में पहुंच जाते हैं, जहां युद्ध होने वाला होता है। तभी सिपाही इन लोगों को पकड़ लेते हैं, जिसके बाद सेनापति आकर देखता है कि इसके लिए बुलेट प्रूफ जैकेट आई है, जो कि बहुत मजबूत है, और ये सारे हथियारों को देखता है। लेकिन इन लोगों को ये चलाना कैसे है ये नहीं पता होता कि इतने में इनके कटोरे में से एक डायरी मिलती है। इसके बाद सेनापति उसे पढ़ता है और इसे पता चलता है कि हथियारों को कैसे इस्तेमाल करना है। तभी जंग का ऐलान हो जाता है, जिसके बाद सामने वाला विरोधी इन लोगों के ऊपर हमला कर देता है और उन लोगों के पास साधारण तलवार हथियार होते हैं, लेकिन उनके पास मशीन गन होते हैं और यह लोग आसानी से उन्हें मार देते हैं। इसके बाद विरोधी पूछता है कि यह कौन से हथियार तुम्हारे पास कैसे आए हैं, तो सेनापति बोलता है कि मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा और इसे गोली मार देता है।